हेलो दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है यूनिक फैक्ट्स में। आप अपनी रोज़ की ज़िंदगी में बहुत बार चीखते होगे और चीख कहीं भी किसी भी समय किसी भी इंसान को कभी भी आ सकती है। जैसे कि आप किसी काम में करते हो तो भी आ सकती है, लेकिन चीख एक समय नहीं आती और वो समय होता है जब आप नींद में होते हो। नींद में होने के समय आपको चीख क्यों नहीं आती? इसका कारण है कि जब आप सोते हो तब आपकी सारी नसें रिलैक्स में होती है, तो उसी कारण जो चीखों की नसें होती है वो भी रिलैक्स में होती है। इसी कारण चीख नहीं आती आपको सोते समय। ठीक दोस्तों, आज के लिए इतना ही। बताना ज़रूर कि आपको ये फैक्ट मालूम था कि नहीं। तब तक के लिए शुक्रिया।